पता नहीं गाइस यार। सारा क्या आधी लोग यही पे मिलेगी तो भाई सानाक में मेरे को बस बूट कैंप पता है, बाकी कुछ नहीं। पड़ते ही मर पैराडाइज जाता है। हाँ कौन पैराडाइज है? पता है। ओ भाई इतना पास कैसे हो गए? वही। वो बंदा अच्छा नंबर 2 को देख के आता भाई मर गया। राइट में बंदा, इधर साइड बंदा। ये रहा। वो देखो छोटे से इसके पास। ऐसा क्या लेते नहीं तो तू गया भाई मैं गलत जगह पे प्रोन हुआ। और एक है बस और एक है। ऐसे स्कोप करके प्लेन मैं लेना वही चाहिए। बोला ना, तेरे को अलग जगह एम कर रहा था वो देख के। हाँ नहीं वही Enemies था ahead! वही था। हाँ, लेकिन मेरे को लगा मेरे पे कर रहा था। मैं तेरे को बता रहा ना, दूसरे को कर रहा था, समझ ही नहीं आया। अरे मान लो पूरा स्पॉट खा लिया भाई। पता नहीं इसमें टाइम लगता। ओ भाई और एक स्क्वाड आ गया। और एक स्क्वाड है तो ये मस्त खेल रहा लगता। लेफ्ट में भी एक है, लेफ्ट में भी एक है। इसकी लाइफ लेफ्ट लगता है बट आगे वाले कहीं तो पेड़ पे है वो। नहीं लेफ्ट अबे में, ये क्या? सॉरी लेफ्ट वाले कंपाउंड से भी मारा था एक। ये वाला मर गया है क्या पेड़ के पीछे वाला? हाँ लेफ्ट वाले कंपाउंड में एक है। ओके ओके। मस्त खेल रहा रे अमित। हाँ वो आ और एक, और एक निकला, और एक निकला, और एक है और एक है। बढ़िया। अंदर गया शायद। तो भाई बंदा आया पीछे से इधर, ये कंपाउंड वो इस पे वॉल पे। नेट कर देना, नेट आती ये रुक रही। अच्छा तू वो भाई मार गया इसने। लेफ्ट लेफ्ट थोड़ा सॉरी राइट में। देखा वो देखा। अमित भाई राइट में एक, Enemies राइट में ahead! एक, राइट में। ओ नेड आया। अबे नेड आया। हाँ वो देख दोनों एम लेके बैठे। थोड़ा और वहाँ पे लेफ्ट में, लेट जा लेट जा, पीछे से पड़ेंगे। यार मैं नहीं कर पाऊंगा, रुक। ये कूद भी गया। एक बार भी अपन बूट कैंप पे जा रहे हैं। अबे मेरा पिंग है भाई। ओ भाई मारो देख इसका इसको। अभी भी नहीं आ रही कि देखो आवाज। आवाज आ रही है, बहुत डिले हो के आ रही है। और शायद मेरी तुमको बहुत डिले हो के आ रही है, पता नहीं। नहीं है, हाँ नहीं बराबर हमको आता है। बराबर आ रही नहीं तुमको बराबर लगी थी, लेकिन मैं पहले बोल चुका हूँ। है। चल चल अब हो गया। दिखा मेरे को दो बंदे। कहाँ देखो मैं तो बताऊँ। Head! अबे ये नॉक। इधर एक हाँ ये यहाँ पर है। ये ले, ये ले, ये ले। चल चल आगे चल। इधर Enemies से ahead! मालूम मत। पाँच पाँच की गोली डाल दे मोगैम्बो। पाँच की गोली डाल। ले दूरी डाल दिया मैं, मेरे पास कुछ नहीं है अभी। अबे तो क्यों डाल रहा है? सब मर गया। सब हो गए। Enemies ahead! फिर इसका एनिमी साइड ही नहीं। अच्छा दिख गया। ओ भाई ये तो मेरे आगे ही था अभी। इधर Marked a location. देख मुझे पत्थर पे ना वेट कर रहा हूँ। गाड़ी आया। ये पूरा खाएगा क्या?
जोन के बाहर ना पे है। आजा। रुके मेरे भाई। ये वाले इसमें है शायद। Marked a location. बस आ रहा हूँ। गंदे घर है बे बिना खिड़की के। हाँ, इधर मार। मेरे ऊपर मारा क्या? Enemies ahead. नाइस। शायद ये वाले हिल पे आके वाला मतलब इधर किधर तो होगा। Enemies पीछे से ahead. शॉट ले रहा था। इधर है। थोड़ा लग रहा है पीछे का ही होगा पूरा। ओ भाई यार।